जब आप सुबह सो के उठते हैं, आपको सर में भारीपन महसूस होता है, सर में दर्द महसूस होता है, आपको मुँह खोलने, मुँह बंद करने में, अपने जबड़े में तकलीफ़ होती है, मुँह के पट्टे आपको थके-थके फ़ील होते हैं और कानों में भी तकलीफ़ महसूस होती है, तो इसका मतलब ये है कि आपको दाँत कचकचाने यानी ब्रक्सिज़म का इश्यू है। ब्रक्सिज़म एक ऐसी कंडीशन है जो नॉर्मली अनकॉन्शियसली हो रही होती है। इस वजह से मोस्टली लोगों को पता ही नहीं होता कि वो इस इश्यू को फ़ेस कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर आमना इकबाल। ब्रक्सिज़म क्या है? दांतों को पीसना, दांतों को आपस में ग्राइंड करना क्या होता है? इसकी क्या रीज़न्स हो सकती हैं? क्या साइन्स एंड सिम्पटम्स हो सकते हैं? और हम इसको कैसे क्योर कर सकते हैं? क्या इसका ट्रीटमेंट हो सकता है? ये सब हम आज की इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसको लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाज़मी लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताना आपने ऐसे और कौन से टॉपिक्स हैं जिस पे आप चाहते हैं मैं मज़ीद वीडियो बनाऊँ। ब्रक्सिज्म क्या है? ब्रक्सिज्म बेसिकली इस तरह की मेडिकल कंडीशन है जिसके अंदर पेशेंट अपनी बेदहानी में अपने दांतों को आपस में पीस रहे होते हैं, आपस में ग्राइंड कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से लॉन्ग टर्म में आप बहुत सारे डेंटल इश्यूज या जबड़े के इशू जिसको हम टीएमटी डिसऑर्डर कहते हैं उसको फेस करने लग सकते हैं। अब डिस्कस करते हैं कि ब्रक्सिज्म कितने टाइप्स की होती हैं। इसकी बेसिकली दो टाइप्स होती हैं। एक नाइट टाइम ब्रक्सिज्म यानी आप जो सोते हुए अपने दांतों को पीस रहे होते हैं, एक होता है अवेक ब्रक्सिज्म यानी दिन के टाइम में आप अपने दांतों को आपस में ग्राइंड कर रहे होते हैं। अब ब्रक्सिज्म के क्या साइन एंड सिम्पटम्स हो सकते हैं? इसमें मोस्ट कॉमन जो साइन एंड सिम्पटम्स हैं वो ये है कि आपको सर में मुसलसल तकलीफ रहती है, सर दर्द रहता है, आपके जॉज में आपको स्टिफनेस फील होती है, आपको कान के अंदर दर्द भी, अपने कानों की तरफ भी दर्द महसूस होता है, आपको आहिस्ता आहिस्ता अपने दांतों में सेंसिटिविटी का इशू ज़्यादा लगने लग जाता है, दांतों के अंदर माइनर माइनर क्रैक्स होने लग जाते हैं, आपको ज़रे ज़रे करके अपने दांत टूटते हुए फील हो रहे होते हैं या देखने में आपको अपने दांत फ्लैट सीधे महसूस हो रहे होते हैं। अगर आपके मुंह में कोई क्राउन्स लगे हुए हैं, ब्रिज लगा हुआ है तो वो बार बार उतरने की कंप्लेन आ रही होती है, आपकी फिलिंग्स बार बार टूट के गिर रही होती हैं। इसके साथ साथ आपको आपके मसूड़े झड़ते हुए नजर आ सकते हैं या मुंह खोलने मुंह बंद करने पे क्लिकिंग का साउंड, टक टक की आवाज आना कॉमन हो सकता है। अब इसके रीजंस क्या हो सकती हैं? इसकी मोस्ट कॉमन रीजन है स्ट्रेस, एंजाइटी, जिसमें अनकॉन्शियसली पेशेंट्स अपने दांतों को ग्राइंड करने की एक आदत अपना लेते हैं। इसकी दूसरी रीजन क्या हो सकती है? दांतों का मेलानाइन होना, यानी दांतों की जो बाइट है वो ठीक नहीं है, जिसकी वजह से ग्राइंडिंग की आदत पेशेंट को डेवलप हो गई है। तीसरी रीजन इसकी हो सकती है कोई भी स्लीप डिसऑर्डर, जिसमें मोस्ट कॉमन है स्लीप एपनिया की कंडीशन में पेशेंट्स को क्लेंचिंग करने की आदत होती है। सर्टेन मेडिकेशंस जैसे कि एंटी डिप्रेसेंट भी रीजन बन सकते हैं ब्रक्सिज्म की। बच्चों में ग्रोथ फेज के दौरान दांतों को ग्राइंड करने का जो अमल है, क्लेंचिंग का जो अमल है, वो बहुत कॉमन हो सकता है। और लास्ट में जो जेनेटिक्स होते हैं आपके, वो बहुत रोल प्ले कर रहे होते हैं इस आदत में। अब लास्ट में बात करते हैं कि हम इसको कैसे क्योर कर सकते हैं या इसका क्या ट्रीटमेंट हो सकता है। देखिए, इसका सबसे जो बेस्ट ट्रीटमेंट होता है वो होता है कि नाइट गार्ड, आप डेंटिस्ट के पास जाएं, अपना चेकअप करवाएं। अगर वो रूल आउट करते हैं कि आपको ये इशू है तो नाइट गार्ड बनवाएं और उसको रात को सोते हुए, अगर आपको रात को सोते हुए आदत है तो रात को सोते हुए पहने। अगर दिन के टाइम आप फील करते हैं जब आपकी बॉडी अंडर स्ट्रेस होती है या आप किसी काम पे ध्यान होते हैं और आप क्लेंचिंग कर रहे होते हैं, तो आप दिन में भी इसको इस्तेमाल करें ताकि आहिस्ता आहिस्ता आपकी हैबिट ब्रेक होने लग जाए। दूसरा इसमें क्या हो सकता है? अगर आपको कोई स्लीप डिसऑर्डर है जैसे स्लीप एपनिया, आप उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट लें जिसकी वजह से आहिस्ता-आहिस्ता आपकी क्लेंचिंग की आदत बेहतर हो सकती है। तीसरा इसमें क्या हो सकता है कि अगर आपके दांत मेलानाइन है यानी आपके दांत आगे-पीछे हैं, तो आप अपने दांतों का जो बेहतर इलाज है, जो हम ब्रेसेस या अलाइनर्स, उसके थ्रू आप अपनी बाइट करेक्शन करवा सकते हैं। स्ट्रेस एंजाइटी जो एक बहुत कॉमन रीज़न है ब्रक्सिज्म की, आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं जिसके अंदर आप मेडिटेशंस ले सकते हैं, एक्सरसाइजेस कर सकते हैं, काउंसलिंग या स्ट्रेस मैनेजमेंट जो प्रोटोकॉल्स होते हैं आप उनको फॉलो कर सकते हैं। इन सिवियर केसेस यानी अगर आपको ब्रक्सिज्म की आदत बहुत ज़्यादा है तो इस तरह की सूरत हाल में बोटॉक्स इंजेक्शंस का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से आपके जो ओवर एक्टिव जो मसल्स होते हैं उनको रिलैक्स किया जाता है ताकि वो क्लेंचिंग की आदत, ग्राइंडिंग की आदत काफ़ी हद तक रिड्यूस हो सके। अब क्योंकि इस तरह की आदत है कि पेशेंट को नहीं पता होता कि वो इस इशू को फेस कर रहे हैं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप हर 6 महीने बाद डेंटिस्ट के पास आएँ और अपने दांतों की इवैल्यूएशन करवाएँ ताकि टाइमली ये चीज़ डायग्नोज हो और कम से कम ट्रीटमेंट देने से ये आपकी आदत खत्म हो जाए। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी मज़ीद अच्छे टॉपिक के साथ। थैंक यू सो मच।